जय गुरुदेव। फ्रेंड्स, दिस इज एन अमेजिंग घरेलू उपचार। व्हाट वी आर डूइंग हियर इज, हमने पानी को गर्म किया है, बिल्कुल उबलता हुआ पानी। उसमें तुलसी पत्र, तुलसी के पत्ते, बड़ी इलायची, लौंग, पीले मेथी के दाने, जीरा, अजवाइन, काली मिर्च, दालचीनी, अदरक, थोड़ी सी हल्दी, टर्मरिक और शहद, हनी, ये डाला है। 3 कप उबालने से 2 कप फिर सूख जाता है और 1 कप पीने के लिए बचता है। दिस इज एन अमेजिंग अमेजिंग उपचार। बहुत बहुत अंतर पड़ा है खांसी में, सर्दी में। दिस इज रियली अमेजिंग और इट इज एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल, बहुत बढ़िया है। प्लीज आप उपयोग में लाएं। थैंक यू सो मच। स्टे हेल्दी। बाय बाय, टेक केयर। जय गुरुदेव।